साथियों नमस्कार, माई सेलेक्ट डॉक्टर राकेश रोलन फ्रॉम शिकर। साथियों आज हम बहुत ही शानदार रिजल्ट के साथ में पेश हैं और ये रिजल्ट है अपने कफ का, जो दादाजी को आज से काफ़ी टाइम पहले से बहुत ज़्यादा समस्या थी कफ की, खांसी की। काफ़ी टाइम दवाई ले रखे थे लेकिन कोई भी फायदा, कहीं से फायदा नहीं हो रहा था। इसके बारे में हम खुद बात करना चाहेंगे। नमस्कार सर। कहीं कहीं दिक्कत था पहला? खांसी आ गई। खांसी आ गई। हाँ। खांसी मतलब एक तो लगातार खांसी आती कि या रात में ज्यादा आती कि कैसा बात है? बस लगती आती पण अब हाल लगो नहीं आवे। हाल लगा खांसी हां खाली आवे, आ दवाई ले वाला के मुझको नहीं आवे। तो पहला ते दवाई पानी खटो सु लीक और नहीं बोल कौन ली तो आ दवाई थे एक आ मंद दवाई था काली एक बार जो। अच्छा आ दवाई है आता ने खटो सु मिली दवाई, आ दवाई खटो सु मिली था ने पचावन मिली है, पचावन मिली। हां यानी ये दवाई ले बस पहला तक खांसी बड़ी आती। हां अच्छा आ दवाई ले कितना टाइम की था दवाई लेता? होगा 10 दिन तो होगा। 10 दिन हो गया। 10 दिन में कितना आराम आ गया था? काश आराम है, कोई आराम है, सोई आराम आ गया। यानी कि दादाजी का कहना है कि आज से लगभग 10 दिन पहले दादाजी ने ये दवाई स्टार्ट की थी लेने के लिए, और दवाई लेने के बाद में इतना शानदार आराम है कि आज इनको खांसी बिल्कुल ही खत्म हो चुकी है। रात में खांसी बिल्कुल ही खांसी बिल्कुल खत्म हो गई। और अभी हाल तो दवाई बच रही है, लगा एक मन है ना नहीं है दवाई बच रही है। तो अरे दिन के का जावा बूटूरा दिन के का जावा खाती आवे को खांसी आवे को बिल्कुल है। आने साथियों बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहेंगे हम संस्था के एमडी मिस्टर संजीव कुमार सर को कि आज इतना शानदार प्रोडक्ट बनाया जिनके माध्यम से आज हर घर में बीमारी खत्म हो रही है और साथ में ऐसी ऐसी भयंकर बीमारी खत्म हो रही है। बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू।